आज हम बनाएंगे बूंदी वाली कड़ी खिचड़ी। कड़ी खिचड़ी के लिए बेसन 250 ग्राम्स, बूंदी के लिए नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और बघार करने के लिए हींग, हल्दी, मेथी दाना, कड़ी पत्ता, सूखी लाल मिर्च। मसाले के लिए लहसुन, हरी मिर्ची, धनिया पाउडर। ऊपर गार्निश के लिए हरी धनिया चॉप, जीरा, प्याज, चॉप प्याज। और कढ़ी की ग्रेवी बनाने के लिए दही 250 ग्राम, 1 टेबलस्पून बेसन, नमक। अब इस प्याज को निकाल लेंगे। फिर कढ़ाई में थोड़ा और तेल डालें बूंदी छानने के लिए। दिखा बेसन दिखा। बूंदी निकाल पॉज कर देते तो चार दिखाएगा। पॉज कर दे।
तो मसाला पीस लेंगे। लहसुन, हरी मिर्ची, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, अब इसमें पिसा हुआ मसाला, हरी मिर्ची, लहसुन, धनिया जो हमने पिसा था वो डाल देंगे। मसाला को भूनेंगे जब तक बेसन का कढ़ी के बैटर तैयार कर लेते हैं। कढ़ी बनाने के लिए 250 ग्राम दही ले, खट्टी दही, 1 बड़ा टेबल स्पून दही, बेसन, को मिक्स करो। वन टीस्पून नमक, आधी कप मसाले में दही का मिक्सचर मिक्स कर देंगे। उबाल आने देंगे। देखिए कढ़ी गाढ़ी हो गई है। अब इसमें बूंदी डाल देंगे। जो प्याज फ्राई किया था वो डाल दें। प्याज और जीरे का चॉप, धनिया पत्ती, कढ़ी तैयार है।